Hello students, welcome to GateLectures.com. Today I am going to solve some examples of compressibility which we saw in the previous lecture. Let's start the first example of compressibility. देखते हैं पहला example compressibility के ऊपर जो कि हमने compressibility last lecture में पढ़ा था. Compressibility is a property of fluid which we define as the reciprocal of bulk modulus. Okay, तो bulk modulus का reciprocal होता है जो कि last lecture में हमने देखा था. उसके ऊपर कुछ numerical सभी हम लोग देखेंगे कैसे solve करना है, numerical का approach क्या होना चाहिए. Okay, देखते हैं पहला example. First example, if the pressure of liquid is increased from 75 kPa to 140 kPa, the volume of liquid decreased by 0.147%. Determine the bulk modulus of elasticity of the liquid. हमने जो चीजें देखी थी, bulk modulus क्या होता है? Direct stress upon volumetric strain. तो अगर मैं bulk, यहाँ पर हमें find क्या करना है? Bulk modulus of elasticity of the liquid. तो bulk modulus of elasticity is defined as जो last lecture में हमने देखा था, dP over minus dV over V. Okay? अब according to question, आपका क्या है? If the pressure of liquid is increased from 75 kPa to 140 kPa, pressure को क्या कर रहा है? Increase कर रहा है. यानी कि change in pressure, according to question अगर देखें, तो dP कितना given है? dP is one final pressure minus initial pressure. This is in kPa. This is equal to how much? 65 kPa. 65 kPa. dP is equal to 65 kPa. Then minus dV over V. This is minus dV over V. Last lecture में भी हमने discuss किया था कि अगर आप pressure को increase करेंगे तो pressure is always compressive in nature. The volume will always decrease. Okay, that's why we can take the sign minus dV over V. So minus dV over V, क्या given है? Minus dV over V. Percentage में given है, 0.147. तो अगर आप देखो तो dV over V into 100, आपका क्या होगा? Percentage होता है. तो इसको convert करने के लिए आप क्या कर सकते हो? 0.147 upon 100. This is equal to 0.00147. Okay, this is minus dV over V. Then bulk modulus nikalne ke liye kya hoga? K is equal to dP. dP is 65 kPa upon 65 kPa upon 0.00147. This is in kPa into 10 raised to the power 3. अब यहां पर कितना है? 3 to 5 into 10 raised to the power. यहां पर देखते हैं, सॉल्व करते हैं इसको. Then bulk modulus of elasticity is equal to 65 into 10 raised to the power 3 into 10 raised to the power 5 upon 147. This is approximately equal to K is equal to 0.442 into 10 raised to the power 8 Newton per meter square. This is in this form, this is equal to 0.0442 GPa. Okay. So this is very simple example of compressibility. Simple sa example tha, compress kiya, sab kuch given tha. Ab next example dekhte hain, thoda sa tough karte hain example ko aur us according dekhte hain ki kis tarah ke questions aur ban sakte hain. Next example hai, a liquid compressed in a cylinder has a volume of 0.0113 क्यूबिक मीटर. यानी कि अगर सॉल्यूशन स्टार्ट किया जाए तो कभी भी किसी न्यूमेरिकल के अप्रोच में सबसे पहले देखना होता है कि क्वेश्चन में क्या-क्या गिवन है और वो क्या
निकालना है हमें, ठीक है, क्वेश्चन के थ्रू क्या चीजें हमें फाइंड आउट करनी है. अ लिक्विड कंप्रेस्ड इन अ सिलेंडर हैज अ वॉल्यूम ऑफ 0.0113 क्यूबिक मीटर, दिस इज द इनिशियल वॉल्यूम, एंड 6.87 एमपीए इज द इनिशियल प्रेशर. प्रेशर एंड वॉल्यूम ऑफ 0.0112 क्यूबिक मीटर एट 13.73 एमपीए प्रेशर. What is the bulk modulus of elasticity? अगर आप देखो तो initial pressure, final pressure, initial volume, final volume given है, तो इसके according कैसे निकालेंगे? अगर आप यहां पर देखो तो P initial pressure is equal to 6.87 MPa. 6.87 MPa. P final is equal to 13.73 MPa. Okay. V initial volume is equal to 0.0113 meter cube and final volume is equal to 0.0112 meter cube. Okay. From here we can find, ये चीजें given है, हमें क्या निकालना है, बल्क मॉडुलस फाइंड करना है. बल्क मॉडुलस इज इक्वल टू डीपी ओवर माइनस डीवी ओवर वी. ओके, माइनस डीवी ओवर वी. तो डीपी कितना हो जाएगा, अगर यहां से आप देखो तो डीपी इज इक्वल टू 13.73 माइनस 6.87 इज इक्वल टू 6.86 MPa. Okay, this is approximately equal to 6.86 MPa. Then minus dV is equal to, अगर dV अगर हम लेते हैं, dV निकालेंगे तो वो क्या होगा, माइनस का साइन आएगा. Okay, minus dV over V is equal to कितना होगा, final minus initial. Minus का साइन मैंने पहले ही ले रखा है. अगर आप dV over V निकालेंगे तो वहां पर V final minus V initial करोगे तो negative साइन आएगा, तो मैंने इधर ही negative ले लिया है. Okay, that's why कितना हो जाएगा, 0.0113 minus 0.0112 is equal to 10 raised to the power minus 4 upon V. V कौन सा लेंगे, V is the initial volume. V is the 0.0113 meter cube. Here 0.0113. Okay. This is the minus dV over V. Then what is the value of K? K is equal to 6.86 MPa है. So 10 raised to the power 6 upon 10 raised to the power minus 4 upon 0.0113. This is approximately equal to 7.75 into 10 raised to the power 8 Newton per meter square, or K is equal to 0.775 GPa. Okay, this is the second example of compressibility. Next, third one example, we can see the next type of example. और थोड़ा सा complicated करते हैं, कुछ examples और ऐसे लेते हैं जो कि थोड़े से और complicated. ये तो simple थे. पहला example जो आपने देखा उसमें direct minus dV over V given था, उसमें आपका dP था. यहां पर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन किया, माइनस डीवी ओवर वी गिवन नहीं करके आपको डिफरेंस इन वॉल्यूम गिवन था, उससे आपने यहां पर फाइंड आउट किया. ओके, नेक्स्ट लेक्चर देख, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं. नेक्स्ट एग्जांपल इज, दिस इज क्वेश्चन ऑफ डीआरडीओ. ए डीआरडीओ 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है. 2008 में ये क्वेश्चन आया हुआ था. तो इस क्वेश्चन को देखते हैं अच्छे से, पहले देखते हैं फिर इसको सॉल्व करेंगे. क्वेश्चन क्या कह रहा है, द इंक्रीज इन प्रेशर रिक्वायर्ड टू डिक्रीज यूनिट वॉल्यूम ऑफ मरकरी. यूनिट वॉल्यूम ऑफ मरकरी, और मरकरी का बल्क मॉडुलस गिवन है. द बल्क मॉडुलस ऑफ मरकरी इज इक्वल टू 28.5 एमपीए बाई 0.1% ईच. मतलब क्वेश्चन में क्या चीजें गिवन है,
इंक्रीज इन प्रेशर क्या फाइंड आउट करना है कि कितना प्रेशर हम इंक्रीज करेंगे मरकरी का कि उसका जो वॉल्यूम है वो 0.1% क्या हो, डिक्रीज हो रहा है। ओके, ऑप्शन ए बी सी डी चार ऑप्शन है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले क्या है, आपको क्या क्या चीजें गिवन है, आपको इसमें निकालना है, फाइंड आउट करना है डीपी द चेंज इन प्रेशर। तो आपको फाइंड करना है डीपी इज इक्वल टू व्हाट, किसके लिए, मरकरी का बल्क मॉडुलस गिवन है और उसका डीवी ओवर वी माइनस डीवी ओवर वी बी गिवन है 0.1%। ओके, तो यहां देखते हैं K इज इक्वल टू 28.5 MPa, ये चीज गिवन है। ओके, इसको क्या लिख सकते हैं, K इज इक्वल टू 28.5 इंटू 10 रेस टू द पावर 6 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ओके, देन डिक्रीज इन वॉल्यूम क्या गिवन है यहां पर, माइनस डीवी ओवर वी इज इक्वल टू 0.1/100 परसेंटेज में गिवन है, यानी कि डीवी ओवर वी गिवन है और डिक्रीज हो रहा है, दैट्स व्हाई माइनस डीवी ओवर वी इज इक्वल टू 0.1/100 0.1/100 आपका गिवन है। अब यहां से आपको फाइंड आउट करना है डीपी, तो के इज इक्वल टू क्या होता है, के इज इक्वल टू डीपी ओवर माइनस डीवी ओवर वी, देन के की वैल्यू कितनी है 28.5 इंटू 10 रेस टू द पावर 6 इज इक्वल टू डीपी ओवर 0.1/100। ओके, यहां से अगर आप सॉल्व करें तो 28.5 इंटू 10 रेस टू द पावर 6 इंटू 0.1/100 इज इक्वल टू डीपी इज इक्वल टू डीपी। अब अगर आप यहां से देखें तो डीपी इज इक्वल टू 28.5 इंटू 10 रेस टू द पावर 6 इंटू 0.1/100 दिस इज इक्वल टू डीपी इज इक्वल टू 28.5 10 रेस टू द पावर 6 1213 then 28.5 into 10 raised to the power 3 yani ki dp is equal to 28.5 kpa this is the answer in kpa options dekhte hain option kya tha 285 gpa 285 mpa 2.85 mpa 28.5 kpa this is the correct option okay next और एक एग्जांपल देखते हैं और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करते हैं, किस तरह के और क्वेश्चंस बन सकते हैं, धीरे धीरे अपने लेवल को हम लोग अप करेंगे। शुरू में हमने बहुत ही सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट किया, देन आफ्टर थोड़ा सा क्वेश्चन को टफ करते गए। अब एक और एग्जांपल देखते हैं जिसमें क्वेश्चन क्या है, द इक्वेशन ऑफ स्टेट फॉर अ लिक्विड इज पी इज इक्वल टू 3500 प्लस 2500 पीए पास्कल में है। This is the relation of pressure with density. The variation of pressure with density. ये एक equation है जिसमें कि pressure का variation density के respect में हो रहा है. Then find the bulk modulus at a pressure of 10 raised to the power 5 Pascal pressure. यानी कि question में क्या बोल रहा है? अगर question देखा जाए तो आपका pressure का एक equation दिया हुआ है. Pressure is equal to 3500 into rho to the power 1 by 2 plus 2500. पास्कल, और आपको क्या फाइंड आउट करना है, के इज इक्वल टू व्हाट एट पी इज इक्वल टू 10 रेस टू द पावर 5 पास्कल। चीजें यही है कि रिलेशन दिया हुआ है प्रेशर का, के की वैल्यू बल्क मॉडुलस की वैल्यू पूछ रहा है कहां पे, जब प्रेशर हो 10 रेस टू द पावर 5 पास्कल। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको फाइंड आउट करना है के, तो के का फॉर्मूला क्या होता है, इन द फॉर्म ऑफ डेंसिटी। K का फॉर्मूला डेंसिटी के फॉर्म में क्या होता है, हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि K इज इक्वल टू रो इंटू डीपी ओवर डी रो, ये भी हमने प्रूफ किया था इन द फॉर्म ऑफ डेंसिटी। ओके, तो हमारे पास क्या है, ना रो है ना डीपी ओवर डी रो है, लेकिन हमारे पास रिलेशन क्या है, P का रिलेशन है रो के साथ विद रिस्पेक्ट टू रो। तो देन वी कैन फाइंड बाई दिस इक्वेशन, वी कैन फाइंड
dp over dRho. We can differentiate this equation with respect to density. Then kya hogi value? 1 by 2 into 3500 into rho to the power minus 1 by 2. Okay? यहां से ये कितना हो जाएगा 1750 देन dp ओवर dRho इज इक्वल टू 1750 अपन rho टू द पावर 1 बाई 2. ये तो अपना निकल गया dp ओवर dRho. लेकिन जब हमें k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, देखते हैं k इज इक्वल टू rho इंटू dp ओवर dRho देन k इज इक्वल टू rho into 1750 upon rho to the power 1 by 2 then k is equal to 1750 rho to the power 1 by 2. अब अपने पास क्या unknown रहा? rho to the power 1 by 2 की value हमें find out करनी है. एक boundary condition given है, हमें bulk modulus कहां पता करना है? At the pressure 10 raised to the power 5. Okay, तो अगर मैं pressure 10 raised to the power 5 put करूंगा इस इक्वेशन में, तो हमें डेंसिटी की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी कि उस प्रेशर पर उस फ्लूइड की डेंसिटी कितनी होगी. तो देखते हैं एट पी इज इक्वल टू 10 रेस टू द पावर 5 पास्कल रो इज इक्वल टू व्हाट हमें चाहिए रो टू द पावर 1 बाई 2. किसी भी कैलकुलेशन को सिंप्लीफाई करने के लिए हम सिंपल वे सिंपल अप्रोच लेके चलते हैं. अब देखो एट पी इज इक्वल टू इक्वेशन क्या है, पी इज इक्वल टू 3500 into rho to the power 1 by 2 plus 2500. 10 raised to the power 5 means what? 1, 2, 3, 4, 5 is equal to 3500 rho to the power 1 by 2 plus 2500 plus 2500. Okay. Then this is 1 lakh. 2500 minus kiya. 1, 2, 3, 4, 5 minus 2500 is equal to 3500 into rho to the power 1 by 2. This is 97500 upon 3500 is equal to rho to the power 1 by 2. Cancel out. 975 rho to the power 1 by 2 is equal to 975 upon 35. और रो टू द पावर 1 बाई 2 की वैल्यू आ गई. k की वैल्यू क्या आई थी, k इज इक्वल टू 1750 इंटू रो टू द पावर 1 बाई 2 फ्रॉम दिस इक्वेशन. यहां पर आपने देखा था k इज इक्वल टू 1750 इंटू रो टू द पावर 1 बाई 2 ये वैल्यू आई थी. और इस वैल्यू में अब हमने रो टू द पावर 1 बाई 2 की वैल्यू फाइंड आउट कर ली है, तो यहां पर पुट आउट कर सकते हैं k इज इक्वल टू 1750 इंटू 975 अपन 35 50 देन k is equal to 4 approximate 48750 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. दिस इज द वैल्यू ऑफ k. ओके, तो सिंपल थोड़ा सा क्वेश्चन को क्या किया, कुछ नहीं, क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करते हैं तो क्वेश्चन का लेवल चेंज हो जाता है, कंसेप्ट वही लगता है. प्राइमरी बात यह है कि कंसेप्ट आपका जो होता है वो परमानेंट होना चाहिए. कंसेप्ट अगर आपका सही है तो आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो. क्वेश्चन के अप्रोच को आप पकड़ो कि किस तरह से क्वेश्चन को अप्रोच करना है. सबसे बेसिक बात, आपका कंसेप्ट 100% क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए. कहीं मैंने नई चीजें यूज नहीं की, टोटल जो मैंने कंसेप्ट बताया उसी कंसेप्ट पर मैंने क्वेश्चन को सॉल्व किए. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन वेरी सिंपल, इस क्वेश्चन को देखते हैं. एन इंक्रीज इन प्रेशर ऑफ 2 बार डिक्रीज द वॉल्यूम ऑफ लिक्विड बाय 0.01% देन फाइंड द बल्क मॉडुलस. ओके, तो सिंपल सा क्वेश्चन है. इंक्रीज इन प्रेशर, इट मींस क्वेश्चन में क्या है, डीपी इज इक्वल टू 2 बार. 2 बार को क्या लिख सकते हैं, 2 इंटू 10 रेस टू द पावर 5 10 raised to the power 5 pascal and decrease the volume by percentage में. Again percentage में है, तो ये क्या given है, minus dv over v is equal to 0.01 upon 100
फाइंड क्या करना है, बल्क मॉडुलस, देन के इज इक्वल टू डीपी ओवर माइनस डीवी ओवर वी. दिस इज इक्वल टू डीपी इज हाउ मच, 2 × 10⁵ अपन 0.01/100. ओके, दिस इज इक्वल टू 2 × 10⁵, 100 ऊपर गया, इसका भी × 10⁴, दिस इज इक्वल टू 2 GPa. दिस इज द आंसर. सिंपल क्वेश्चन, सिंपल आंसर. ओके, थैंक यू.